जाना है अपने को। आसिफ भाई, सेंटर में है सो भी स्क्वाड है मालूम। सेंटर में है सो भी स्क्वाड है, मगर उसमें चढ़ने के बहुत रास्ते हैं। मारो आसिफ भाई। इधर भी Watch out! हाँ हाँ, नहीं मारा, नहीं मारा, नहीं मेरे को मारा। चलने की आवाज आ रही है, फुटस्टेप्स आ रहे हैं, यहाँ है। Watch out! आसिफ भाई आगे भी गाड़ी सामने रखी हुई है। सामने है आसिफ भाई। हो गया, शुरू हो गया इन लोगों का। घर जोन में लियो, लियो। थोड़ा है जोन खाली घर में। रुक सकते ले हैं लो तो सही, देखेंगे अपन। वो तो ले सकते हैं, स्कोपिंग तो कर सकते हैं। जोन में लगा दो गाड़ी आज पर। एक वो तो यहाँ जाना रहता अपने भैया नहीं बनता होगा। यहाँ 5 का एमओ है मिनी के साथ। Marked a location. यहाँ पे बंदा एक है, खुद में हमारा Enemies ahead! खड़े हुआ है खाली। मारो तो मार, जल्दी Enemies मारो। ahead! तो लगे उस देख लिया अपने को। मौका डाल के गाड़ी में बैठ के देखेंगे, निकलेंगे, चलो। जोन में आसिफ भाई, जोन में बोलूंगा जोन में। हाँ बोलूंगा जोन में नहीं है। हाँ जोन हाँ, में जोन में है, है। जोन में। जोन में। हाँ ठीक है। Watch out! Watch out! भाई 10 बोले तो उधर बहुत से बहुत 8 होंगे, और दो भी है, देखो आसपास। एक भी नहीं मारा अभी। हाँ एक भी नहीं मारा। यहाँ हुआ देखो स्मोक, वो एक्स्ट्रा 2 बंदे यहाँ Watch पे, out! यहाँ थोड़े हैं, Marked a location. थोड़े उधर है। मेरे पे से ब्रोकन वॉल की सामने Marked a location. टैग दिया उसको, भाग गया उन्हें। नहीं है स्कोप, तो नहीं है मेरे पास। स्मोक फिलहाल में आपका नहीं। यहाँ से आ रहे देखो। Watch out! Watch out! अरे वाह, अपने 6 जोन भाई। आगे एक नौका रहा, झाड़ पे Marked a एक नौका। location. Enemies ahead!
चिकन खत्म। माइक को मारा। जोन से मर गए। ओ भाई। सही स्पॉट पे लेके आया फिर भाई। पीछे से घुमा के। ये तो अनएक्सपेक्टेड फिगर नहीं लगता है। अरे रे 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 भाई, M4 AWM 6x को। हम्म, भाई तो 14 थे